I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आज हम रिव्यू करेंगे टाटा पंच का। पंच में आपको 4 वेरिएंट्स मिलते हैं, प्योर, एडवेंचर, अकम्प्लिश एंड क्रिएटिव। ये इसका टॉप वेरिएंट क्रिएटिव है। फ्रंट में इसमें आपको हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेंगे लो बीम के लिए। हाई बीम आपको रिफ्लेक्टर में मिलेगी। ऊपर की साइड इसमें आपको LED DRL मिलेगी, टर्न इंडिकेटर। यहाँ पे आपको क्रोम की फिनिशिंग मिलेगी। सेंटर में आपको टाटा का लोगो मिलेगा। पियानो ब्लैक फिनिशिंग में आपको ग्रिल मिलेगी। नीचे की साइड रिफ्लेक्टर में फॉग लैम्प। इस तरह का कंप्लीट फ्रंट का लुक है। साइड में इसमें आपको 16 इंच के एलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। एग्जैक्ट साइज 195/60 R16 है। व्हील आर्च क्लैडिंग, साइड बॉडी क्लैडिंग। ORVM इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल एंड फोल्डेबल है और टर्न इंडिकेटर आपको ORVM पे मिलेंगे। ए पिलर ग्लॉस ब्लैक में, बी पिलर भी आपको ब्लैक टेप के साथ मिलेगा। डोर हैंडल्स बॉडी कलर में। ड्राइवर साइड आपको कीलेस एंट्री के लिए स्विच मिल जाएगा। रियर का डोर हैंडल आपको सी पिलर पे मिलेगा। ऊपर की साइड रूफ रेल, माइक्रो रूफ एंटीना। रियर में इसमें आपको LED टेल लैंप्स मिलेंगे, टर्न इंडिकेटर, रिवर्स लाइट, हाई माउंट स्टॉप लैम्प, रियर डिफॉगर, रियर वाइपर, टाटा का लोगो, रिवर्स पार्किंग कैमरा, पंच की बैजिंग। लाइसेंस प्लेट की लाइट आपको LED में मिलेगी। दोनों साइड आपको रिफ्लेक्टर्स मिलेंगे। एयर कर्टन, अंडर बॉडी आपको एग्जॉस्ट मिलेगा। अब टेल गेट को अनलॉक कर लेते हैं। रियर पार्सल ट्रे, इसमें आपको 366 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है। बूट लैम्प, ग्रॉसरी हुक। नीचे की साइड इसमें आपको स्पेयर व्हील मिल जाएगा। इसमें आपको कवर्ड टेल गेट मिलेगा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसमें आपको 37 लीटर्स की मिलेगी। ग्राउंड क्लियरेंस 187 mm। इस वेरिएंट में आपको 7 कलर ऑप्शंस मिलते हैं। इस कार में आपको सिंगल इंजन ऑप्शन मिलेगा। बोनट को ओपन कर लेते हैं। (1199cc) 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन। ये प्रोड्यूस करता है 84 bhp एंड 113 Nm का टॉर्क। यहाँ पे आपको हीट इंसुलेटिंग मटेरियल्स मिल जाएंगे। LED DRL। इस गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप में 5 स्टार स्कोर करे हैं। सेफ्टी में इसमें आपको ABS, EVD, सेंट्रल लॉकिंग, पावर डोर लॉक, चाइल्ड सेफ्टी लॉक, 2 एयरबैग्स, क्रैश सेंसर, इंजन चेक वार्निंग, ऑटोमेटिक हेडलैम्प, रेन सेंसिंग वाइपर, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट, फॉलो मी होम हेडलैम्प, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और भी कई सारे सेफ्टी फीचर्स मिलेंगे। ये गाड़ी आती है सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट SUV के सेगमेंट में। यहाँ पे आपको वोकल फॉर लोकल का स्टिकर मिल जाएगा।
अब चलते हैं इसके रियर में। रियर का डोर हैंडल आपको सी पिलर पे मिलेगा। रियर का डोर आपको ड्यूल टोन फिनिशिंग में मिलेगा। यहाँ पे आपको किसी भी तरह की लेदर या फैब्रिक फिनिशिंग नहीं मिलेगी। पावर विंडो का कंट्रोल, यहाँ पे आपको ट्विटर की प्लेसमेंट मिल जाएगी, बट आपको ट्विटर एज एन एसेसरी लेना पड़ेगा। इनसाइड डोर हैंडल गन मेटल फिनिशिंग में, स्पीकर, बॉटल होल्डर। रियर के डोर 90 डिग्री ओपन होते हैं इस तरह से। रियर के एड्रेस आपको एडजस्टेबल मिल जाएंगे। सेंटर में एक आर्मरेस्ट मिल जाएगा विदाउट कप होल्डर्स। इसमें आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है ब्लू स्टिचिंग के साथ। फ्रंट सीट के बैक पे आपको मैप पॉकेट मिल जाएगी दोनों साइड। ग्रैब हैंडल विद कोट हुक। कुछ इस तरह का लुक है रियर से फ्रंट का। अब चलते हैं इसके फ्रंट में। इसमें आपको कुछ इस तरह की की मिलेगी, लॉक, अनलॉक, टेलगेट और लाइट के स्विच के साथ। अब की से ही लाइट्स को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। कार को अनलॉक करेंगे ORVM अनफोल्ड होंगे, कार को लॉक करेंगे ORVMs फोल्ड होंगे। इस वेरिएंट में आपको आयरा पैक का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप इसमें 30,000 ज़्यादा पे करेंगे तो आपको आयरा पैक मिल जाएगा। उसमें आपको कनेक्टेड कार टैग मिलेगा। आप फ़ोन से ही कार के कई सारे फीचर्स को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री के लिए स्विच मिल जाएगा। फ्रंट डोर भी 90 डिग्री ओपन होता है। यहाँ पे आपको किसी भी तरह की लेदर या फैब्रिक फिनिशिंग नहीं मिलेगी। चारों पावर विंडो के कंट्रोल, पावर विंडो लॉक का स्विच, ORVM इलेक्ट्रिकली एडजस्टमेंट एंड फोल्डिंग के स्विच। यहाँ पे आपको ट्विटर मिल जाएगा। इनसाइड डोर हैंडल गन मेटल फिनिशिंग में। नीचे की साइड स्पीकर, बॉटल होल्डर, अम्ब्रेला होल्डर। इस वेरिएंट में आपको पडल लैम्प भी मिलता है। कुछ इस तरह का फ्रंट का डोर है। ड्राइवर साइड सीट आपको 6 वे एडजस्टेबल मिलेगी, हाइट, रिक्लाइन और स्लाइडिंग के साथ। इसको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। फ्रंट के एड्रेस भी आपको एडजस्टेबल मिलेंगे। इस तरह का फ्रंट डैशबोर्ड है। चलते हैं अंदर। यहाँ पे की को प्लेस कर लेते हैं। पे आपको फ्रंट फॉग लैम्प के लिए स्विच मिलेगा। इको और सिटी मोड के लिए स्विच मिल जाएगा। यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच मिलेगा। अब डोर को क्लोज कर लेते हैं। इसमें आपको लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील मिलेगा इस वेरिएंट में। यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट से रिलेटेड कंट्रोल्स मिल जाएंगे। इस साइड आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाएंगे। अब इंजन को स्टार्ट करके इंजन का साउंड सुन लेते हैं। कुछ इतना आपको इंजन का साउंड मिलेगा। ये इसका पेट्रोल इंजन है। इसमें आपको सिंगल इंजन ऑप्शन मिलेगा। बोनेट का व्यू इसमें आपको कंप्लीट विजिबल मिलेगा। ORVMs का व्यू भी काफ़ी क्लियर है। इसमें आपको कुछ इस तरह का हॉर्न मिलेगा। AC वेंट के सराउंडिंग में आपको ब्लू फिनिशिंग मिल जाएगी बिकॉज इसका ड्यूल टोन वेरिएंट है। डैशबोर्ड पे भी आपको ड्यूल टोन फिनिशिंग मिलेगी। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल, इसमें आपको 7 इंच का टच स्क्रीन मिलता है। ये सपोर्ट करेगा एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले, ब्लूटूथ, USB, नेविगेशन और भी कई सारी चीज़ों को सपोर्ट करेगा। इसमें आपको सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। राइट साइड आपको स्पीडोमीटर मिल जाएगा, लेफ्ट साइड आपको टैकोमीटर मिलेगा। इसमें आपको एग्जैक्ट गियर पोजीशन इंडिकेटर भी मिल जाएगा। यहाँ से आप सिटी और इको मोड को चेंज कर सकते हैं। टायर पोजीशन इंडिकेटर, आउटसाइड टेम्परेचर डिस्प्ले, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, फ्यूल गेज, इंजन टेम्परेचर और भी कई सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इसका राइट साइड हेडलैम्प के टॉगल, ऑटोमेटिक हेडलैम्प। लेफ्ट साइड आपको वाइपर के टॉगल मिल जाएंगे। इसमें आपको रेन सेंसिंग वाइपर्स मिलेंगे। सेंटर में 2 AC वेंट, हजार्ड लैम्प का स्विच। अब यहाँ पे जो भी मोड सेलेक्ट करेंगे उसका डिस्प्ले आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम में मिलेगा। इसमें आपको हरमन के 4 स्पीकर और 2 ट्विटर्स मिलते हैं। अब करते हैं इसका एक साउंड चेक।
storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। यहाँ पे आपको USB के लिए पोर्ट मिल जाएगा, 12 वोल्ट का सॉकेट, इसमें आपको चार्जर अलग से लगाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्पेस मिल जाएगी। इसमें आपको 5 स्पीड मैनुअल और 5 स्पीड ऑटोमेटिक दोनों ही ऑप्शन मिल जाएंगे। इसका ऑटोमेटिक वाला वेरिएंट है। यहाँ पे आपको एक और 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा, इसमें चार्जर अलग से लगाना पड़ेगा। मैनुअल हैंड ब्रेक, 2 कप होल्डर्स, को ड्राइवर साइड कुछ इस तरह का लुक है। ग्लव बॉक्स इसमें आपको कूल्ड मिलता है, इल्यूमिनेटेड भी है, काफ़ी ह्यूज है। को ड्राइवर साइड सन शेड पे आपको वैनिटी मिरर मिल जाएगा, सेंटर में कैबिन लैम्प हेलोजन में। यहाँ पे आपको माइक मिल जाएगा, मैनुअली डिमिंग IRVM। ड्राइवर साइड आपको टिकट होल्डर मिलेगा। इस वीडियो को शूट करने में आया था SP ऑटोमोटिव्स। अगर आप उदयपुर से हैं या नियर बाय उदयपुर से और आपको कोई भी कार परचेस करनी है टाटा की, तो आप इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसमें आपको टिल्ट स्टीयरिंग व्हील मिलेगा, इसको आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।